बात करते हैं हम एमपी टू राजस्थान की, जहां पर जहरीले कफ सिरप के चलते कहर बरपा है और मासूमों की जिंदगी चली गई है। अब इसके बाद सरकार और प्रशासन भी एक्शन मोड में है। मासूमों को जहर पिलाने वालों पर अब प्रहार किया जा रहा है। एमपी में जहरीले कफ सिरप मामले में एक और बड़ा एक्शन हुआ। छिंदवाड़ा से चाइल्ड स्पेशलिस्ट डॉक्टर प्रवीण सोनी को गिरफ्तार किया गया है। डॉक्टर ने जान गंवाने वाले 11 में से 9 बच्चों को कोल्ड ड्रिप कफ सिरप प्रिस्क्राइब किया था। अब डॉक्टर को अरेस्ट कर लिया गया है। छिंदवाड़ा से जिस डॉक्टर प्रवीण सोनी को अरेस्ट किया गया है वो एक सरकारी डॉक्टर हैं। राजस्थान में भी जहरीले कफ सिरप से 3 बच्चों की जान गई है। अब जहरीले कफ सिरप का कारोबार करने वाले पर एक्शन भी किया। तमिलनाडु सरकार ने श्री सन फार्मास्यूटिकल में होने वाले इसके प्रोडक्शन और बिक्री पर बैन लगा दी है। तो छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश में जो 11 बच्चों की मौत हुई थी उसमें से 9 बच्चों को डॉक्टर प्रवीण सोनी ने दवाई प्रिस्क्राइब की थी, जिसे पीने के बाद बताया जा रहा है कि इन बच्चों की तबीयत बिगड़ गई, उसके बाद उनकी जान चली गई। उसी तरह से राजस्थान में भी 3 बच्चों की जान गई है, जिसके बाद प्रशासन अब एक्शन ले रहा है और जो दवा कंपनी है जिन्होंने यह सिरप बनाया है उनके ऊपर भी एक्शन लिया जा रहा है।